अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो फिर से मैं हाज़िर हुआ हूँ एक और वीडियो के साथ आपके सामने। ये मेरा आज का तीसरा या चौथा जो है ना वॉइस ओवर का वीडियो होगा। निहायत ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। वीडियो बनाने का भाई एक ही मकसद है, परिंदों को गर्मी में खुराक कौन सी दी जाए। तो परिंदों को पहले तो बकरियों के साथ खुला छोड़ दे और वो उसका जो घास वगैरह है या कीड़े वगैरह हैं गर्मी में निकलते हैं जो बरसात में, वो खा जाते हैं। और घास खाएंगे तो उनकी जो है ना सेहत भी अच्छी रहेगी और खाने को जो है ना मेंटेन कर जाएंगे। और घास वगैरह खाएंगे तो इनकी जो हेल्थ वगैरह है ना वो अच्छी रहेगी। और इसको गर्मियों में जो बहुत ख्याल रखना है वो है पानी का ख्याल रखना है। पानी जो है ना 3-4 मरतबा चेंज कर दिया करें दिन में। पानी जो है ना परिंदे गर्मियों में बहुत पीते हैं, इसलिए पानी का बहुत ख्याल रखा करें। और दूसरी बात, जो इनकी जो बहुत बड़ी खुराक है, अच्छी खुराक है वो गर्मियों के हिसाब से वो है बाजरा। वो बाजरा जो है पानी में डालकर बाहर निकाल के फिर आगे रख दें, इंशाल्लाह वो पूरा बाजरा खा जाएंगे। और यही इनकी डाइट है, यही इनकी सेहत है और अच्छे से मेंटेन रहते हैं गर्मियों के हिसाब से। मेरे पास तो भाई देसी है। देसी मुर्गे जो है ना गर्मियों में कहीं भी रहें, कितनी भी गर्मी हो, देसी मुर्गे मेंटेन कर जाते हैं अपना टेम्परेचर वगैरह। तो इनका मैं बहुत ख्याल ऐसे रखता हूँ कि भाई पानी जो है ना दिन में 3 से 4 मरतबा वो चेंज करता रहता हूँ, इसलिए इनकी जो है ना टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है। तो दूसरी बात, तो इनको जो है ना दिन में सारा दिन खुला रखा करें ताकि वो गर्मियों से बाहर बच सकें। इसलिए मैं आप लोगों को यही मशवरा दूंगा कि अपने परिंदों का ख्याल रखें गर्मियों में पानी का ख्याल रखें। और ये है मेरी दूसरी 2 बकरियां, माशाल्लाह आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये बकरियां जो खाने के लिए अभी जो है ना पुकार रही है हमें, हम इसको खाना देंगे अभी। और आप लोगों का शुक्रिया वीडियो देखने का। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।